अस्सलाम वालेकुम। बहुत से लोगों का सवाल था, हमारा जो आईफ़ोन है ना उसकी आवाज़ हमें कम कम आती है या कम उसके स्पीकरों में से आवाज़ आती है। तो आज मैं आपको एक छोटी-सी सेटिंग बताऊँगा जिससे आपकी आईफ़ोन की जो आवाज़ है उसमें काफ़ी हद तक फ़र्क पड़ेगा। आपने जाना है सेटिंग्स में, उसके बाद आपने इसको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे आएगा म्यूज़िक पे जाना है। म्यूज़िक के जाने के बाद ये जो ऑडियो है ना इसके आगे जो ईक्यू ऑप्शन है ये ऑफ है, आपने इस पे जाना है। इसको आपने कर लेना है लेट नाइट। इससे आप देखिएगा कि जो आपका फ़ोन है ना उसकी आवाज़ में काफ़ी हद तक फ़र्क पड़ेगा।